मेरे दोस्तों टाई बाबा चैनल में आपका स्वागत है। तो आज मैं यहाँ पर लाया हूँ आपके लिए एक अमेजिंग टॉय। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए यहाँ लाया हूँ एक अमेजिंग गन। तो ये है उजी सबमशीन, इसे शॉर्ट गन भी कहा जाता है, शॉर्ट मशीन गन। पबजी में इसलिए यूज़ किया जाता है कि इसकी रेट ऑफ फायर जो स्पीड होती है ना, बहुत फास्ट होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और इसे चला कर भी देख लेते हैं। है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें मिला है एक लेज़र लाइट, ये देखिए। और इसके साथ हमें यहाँ पर मिला है वाटर बॉल्स, और यहाँ पे कुछ शॉर्ट बुलेट्स दी गई है, ये देखिए फ्रेंड्स। और यहाँ पर और कुछ शॉर्ट बुलेट्स दी गई है और वाटर बुलेट्स दी गई है, ये देखिए। और यहाँ पर आ गई हमारी गन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, सेम टू सेम जैसे पबजी में दिखाई देती है ना, वैसे ही है, ये देखिए। तो इसे कैसा चलाते हैं मैं यहाँ पर बता देता हूँ आपको, ये देखिए। तो यहाँ से हम सॉफ्ट बुलेट्स डालकर चला सकते हैं फ्रेंड्स। तो इसे चलाने का तरीका बता देता हूँ। पहले तो हमको यहाँ पर इस तरह से लोड करना होगा, उसके बाद यहाँ पर ट्रिगर दबा सकते हैं, ये देखिए। ये देखिए फ्रेंड्स, तो ये यहाँ से ओपन होता है, इसका सप्रेसर यहाँ से ओपन कर सकते हैं हम इस तरह से, ये देखिए। फ्रेंड्स, इसकी बिल्ड क्वालिटी तो नॉर्मल सी लग रही है, ये देखिए। प्लास्टिक है ये पूरा, ठीक ठाक बिल्ड क्वालिटी आप समझ सकते हैं फ्रेंड्स इसकी। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको मैं चलाकर आपको बता देता हूँ। मैं इसके अंदर आपको बुलेट्स डालकर बता दूंगा, ये देखिए। तो इस तरह से हम इसे लोड कर चला सकते हैं, ये देखिए। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। उसी के साथ बेल आइकन दबाना मत भूलिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।